मौसम तो सभी बहुत खुशगवार होते हैं, लेकिन सर्दियों के मौसम में आपको अपना और अपनी फैमिली का थोड़ा सा ज़्यादा ख्याल रखना होता है, क्योंकि जैसे ही सर्दियाँ शुरू होती हैं, सोर थ्रोट और कॉफ की प्रॉब्लम्स शुरू हो जाती हैं और फिर आपको डिफरेंट सिरप्स और डिफरेंट कॉफ ड्रॉप्स की ज़रूरत पड़ती है। तो आज ऐसे ही 2 रेमेडीज़ को बनाते हैं। कॉफ ड्रॉप्स आर रियली सूदिंग फॉर सोर थ्रोट और कॉफ सिरप को आप एवरीडे भी यूज कर सकते हैं, इसको अपनी टीज में यूज कर सकते हैं, इसको कहवा बना सकते हैं। रेसिपीज आर वेरी इजी, लेट्स स्टार्ट। कॉफ ड्रॉप्स बनाने के लिए ग्रेटेड जिंजर में गुड़ डालें, लेमन जूस, सिनेमन पाउडर, मलट्ठी और जब गुड़ मेल्ट हो जाएगा तो टर्न ऑफ हीट। इसको मोल्ड्स में डालकर शेप कर ले या स्पून से इसके ड्रॉप्स बना लें। जब ड्रॉप्स सेट हो जाएंगे तो इसको एयरटाइट कंटेनर में सेव कर लें। और कॉफ सिरप बनाने के लिए जिंजर और ब्लैक पेपर को ग्रेट करें। एक पैन में शुगर, जिंजर, सिनेमन पाउडर, लेमन जूस डालकर कुक करें। जब सब मिक्स हो जाएगा तो हनी डालकर टर्न ऑफ हीट एंड स्टोर इन अ कंटेनर एंड यूज एज अ सिरप एवरी डे और इन टीज।